मरियम नवाज का बड़ा इक़दाम, सैलाब मुतासरा तलबा के लिए तालीमी रिलीफ पैकेज, एक सेमेस्टर की मुकम्मल फीस माफ, BS फर्स्ट ईयर के तलबा की दाखिला फीस भी माफ। मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, लोधड़ा, बिहारी, सियालकोट, नारोवाल, यहाँ तक कि गुजरात, चनियोट और कसूर के तलबा के लिए साल अव्वल की मुकम्मल फीस माफ। अस्सलामुअलैकुम जी, पाकिस्तान खबर टीवी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फारिया। बट नाजरीन, आज की वीडियो में हम एक ज़बरदस्त और काबिल तारीफ इक़दाम की बात करेंगे जो कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से उठाया गया है। तालीम, सैलाब और उम्मीद। ये वीडियो आपके दिल को छू जाएगी, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरा तलबा के लिए एक खसूसी तालीमी पैकेज का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आला मरियम नवाज की क़ियादत में किए गए इस फैसले के तहत सैलाब से मुतासरा अजला के तलबा और तालिबात को माली रिलीफ फराहम किया जाएगा। एक सेमेस्टर की मुकम्मल फीस माफ की जाएगी। BS फर्स्ट ईयर के तलबा का जो दाखिला फीस है वो भी माफ होगी। यहाँ तक कि कुछ मखसूस इलाके जैसे कि मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, लोधड़ा, बिहारी, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, चनियोट और कसूर के तलबा के लिए साल अव्वल की मुकम्मल फीस माफ है। रजिस्ट्रेशन की डेडलाइन में 20 दिन की तोसी कर दी गई है। नाज़रीन, इसके अलावा होनहार स्कॉलरशिप की दरख्वास्त की आखिरी तारीख 1 माह तक बढ़ा दी गई है। नाज़रीन, ये सिर्फ रिलीफ नहीं है, एक पैगाम है कि तालीम किसी भी आफत का शिकार नहीं बनती। मरियम नवाज का कहना है कि अपने बच्चों और बच्चियों की तालीम मुतासिर होने नहीं दूंगी, बल्कि ये मुस्तकबिल की सरमायाकारी भी है। अगर आपका ताल्लुक भी इन मुतासिरा इलाकों से है तो इस सहूलत से ज़रूर फ़ायदा उठाएं, और अगर नहीं है तो इस इक़दाम को कम से कम ज़रूर फैलाएं ताकि हर तालिब इल्म जो कि उस इलाके से है उस तक ये पैगाम पहुंच सके। नाज़रीन, कुछ अरसा पहले तक हम ये बात करते थे कि जापान में एक रेलवे स्टेशन ऐसा था जो सिर्फ एक तालिब इल्म के लिए खोला गया था, तो पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो सकता। लेकिन अब मरियम नवाज के इस कदम ने इस बात को भी गलत कर दिखाया है और उन्होंने बताया है कि हमदर्दी का जज्बा सिर्फ जापान वालों के दिल में नहीं बल्कि पंजाब वालों के दिल में भी है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी मेज़बान फारिया भट्ट को दे इजाज़त। नाज़रीन, अल्लाह निगहबान।